बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम बशारत अली और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल। आज मैं आपको डिफरेंट घरों के फ्रंट एलिवेशन दिखा रहा हूँ। ये ज़्यादातर 5 मरले के हैं, इसमें कुछ 3 मरला और कुछ 10 मरला के भी हैं। उम्मीद है कि आपको वीडियो पसंद आएगी। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दें और शेयर कर दें। ये डिफरेंट घरों के फ्रंट एलिवेशन आपको दिखाए जा रहे हैं। अगर आपको पसंद है तो आप अपने घर का फ्रंट एलिवेशन इनमें से सिलेक्ट कर सकते हैं। ये सारे घरों की वीडियोस मैंने यूट्यूब पे अपलोड की हुई हैं। अगर आप देखना चाहते हैं तो आप उसकी वीडियोस में जाएं और आपको पसंद आए तो आप वहां से वॉच कर सकते हैं।